वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ होप सो आप बढ़िया होंगे और बढ़िया ही होने चाहिए। तो अभी अपनी गाड़ी को पूरा जो है 1 साल और 3-4 महीने ऊपर हो चुके हैं। तो अभी इतने महीनों में जो है इसके अंदर क्या क्या मतलब कैसी कैसी साउंड जो आ रही है वही मैं आज दिखाने के लिए ऑफ रोडिंग करने के लिए जा रहा था। लेकिन मुझे ऐसा रास्ता ही मिल गया कि आपको मैं बता ही दूं कि कैसा क्या इसका परफॉर्मेंस रहा और अभी तक इसमें कैसी क्या नॉइज आती है वो। तो अभी आगे थोड़ा खराब पैच है तो मैं वहाँ पे आपको इस गाड़ी को थोड़ा खड्डों में डालता हूँ और आप अंदर की नॉइज सुनना गाइस। मैं चुप हो जाता हूँ, ठीक है? अभी खड्डे आ रहे हैं, ये देखना। यह वीडियो वैसे मैं ज़्यादा लंबा नहीं रखूँगा क्योंकि सिर्फ मैं इस वीडियो से यही बताना चाहता था कि मारुति की जो बिल्ड क्वालिटी है वो आप अगर नई जब परचेस करते हो तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ है, लेकिन आप जैसे जैसे इस गाड़ी को थोड़ा टाइम होता चला जाएगा वैसे वैसे इस गाड़ी से आपके अंदर जो है थोड़ी बहुत नॉइस जो है आना शुरू हो जाती है। अभी वैसे मेरी गाड़ी के नॉइस के बारे में बात करूं तो मेरी गाड़ी में अभी एक तो ये वाला डोर, अपना को ड्राइवर और अपना ड्राइवर साइड डोर, और अपना ये जो बटन जो अपना खोलने वाला होता है वो बटन से मतलब बंद हो या ऐसे ही खुला पड़ा हो तो भी वो कर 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 करके मतलब जैसे आवाज आती ही रहती है। मतलब थोड़ा बहुत वाइब्रेशन होती हो तो ऐसे आवाज करता ही रहता है, जो कि अगर आपके गाड़ी में गाने चलते होंगे तो आपको इतनी परेशानी नहीं देंगे। लेकिन आपकी गाड़ी में गाने नहीं चल रहे तो आपको कम्प्लीटली पता चलेगा कि आपकी गाड़ी की कहाँ से क्या आवाज़ आ रही है वैसा। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि गाइस आपका बजट कम हो तभी इस गाड़ी को परचेस करना। बाकी आपका बजट 7 लाख के करीब हो तो आप फिर अपनी कोई अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली गाड़ी ही परचेस कर सकते हो, जो कि इसका मतलब अभी 1 साल ही पूरा नहीं हुआ है और आपको ऐसा लगेगा कि कहीं 5-6-7 पुरानी गाड़ी में बैठ गए हो, ऐसा आपको फील लगेगा। बाकी ओवरऑल तो चलने में तो इसका इंजन और नो डाउट कि मारुति का इंजन काफ़ी अच्छा रहता है। बाकी यही है, खटर पटर ज़्यादातर बचती रहती है। तो यही इन्फॉर्मेशन देने के लिए आज का ये वीडियो बनाया था। आई होप कि आपको इन्फॉर्मेशन सही लगी होगी। सही लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो फिर से मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।